Hello everyone, welcome to Unacademy Life. So as you all know, today's class is all about Bronislaw Malinowski's Polar Ring. I hope all of you had the idea aaj ka class kya hone wala hai. Please let me know whether I am visible or not. Good evening to everyone. Yes, so there are many students who are asking me to speak in either Hindi or English. आप लोगों को ये समझना होगा that I have students 50-50. आधे हिंदी हैं, आधे English हैं, so I have to use both the language, okay? But don't worry, I will be explaining it in Hindi as well. So I hope that should not be a problem. Hello to everyone. Clear, visible now. Okay. I hope सबको update मिल गई थी कि आज का class क्या है. And as usual, we will go about this class. आज का class भी 30 minutes का होने वाला है. And not just that, you also have to remember कि Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. इसी channel में 5:30 से लेके 6:30 तक मेरी class, 6 PM तक मेरी class होती है. So in case अगर आप लोगों को कभी मिलती भी नहीं है अपडेट, यू कैन जस्ट कम हियर एंड अटेंड द क्लास. एंड दिस मंथ वी आर ओनली डीलिंग विद कॉन्सेप्ट्स, सोशियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स के साथ हम डील कर रहे हैं. सो प्लीज कम टू द क्लास ऑन टाइम, ओके? यस. नाउ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स हैव बीन आस्किंग मी कि क्लास या एग्जाम की अपडेट कुछ आई है कि नहीं. एज यू पीपल नो कि कल HRD के वेबसाइट में दे हैव ओनली मेंशन कि वो हमें बताएंगे, दे विल टेल अस कि क्या होगा डेट के साथ, बट दे हैव नॉट गिवन अ फाइनलाइज्ड डेट. डेफिनेटली एग्जाम शायद पोस्टपोन हो सकता है, बट उसका कोई भी डेट अभी तक नहीं आया है. सो एट मैक्स वी कैन वेट for the HRD or for the NTA to tell us what to do, because we cannot be relying on rumors and any other extra source for that. आप लोग regularly NTA की website को check करते रहिए, अगर जो भी information है वो आपको NTA की website में ही मिलेगी, okay? And I will also definitely update you once we get a proper information from NTA, okay? All right. So those of you who do not know me, my name is Antara Chakrabarty and I am your UGC NET educator for sociology on Unacademy. This is my telegram ID, that is @ Antara Chak. Aapko telegram mein jaake search karna hai so that you find my profile and get updates of all the related classes which are coming this month, okay? Yes, ab to abhi yahi lag raha hai ki December mein ho sakte hain exam, but all I am trying to tell is do not believe in any rumor. Wait for the NTA to tell us ki kya hoga date, kya nahi, okay? All right. So those of you who have not yet subscribed to Unacademy Plus for full syllabus of both paper 1, paper 2, you can do so, because पढ़ने में तो कोई problem है नहीं, कभी ना कभी तो हमें exam देना है. So these are the schemes and this is my code, that is Antara Life without any space, which will give you 10% discount, okay? All right. So now let's move to the first slide. Before I go about it, I want to ask you all कि हम कोला रिंग के बारे में आज डिस्कस करेंगे. कूलर वर्ड से आप क्या समझते हैं? व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द टर्म कूलर? कूलर क्या है? ऑल्सो आपको मुझे ये बताना है, इज कूलर एन एक्सचेंज? क्या कूलर एक एक्सचेंज है? टेल मी वेदर कूलर इज एन एक्सचेंज और नॉट. अंटिल एंड अनलेस आई नो कि आप लोगों का बेसिक्स क्लियर है, आई कैन नॉट मूव अहेड. सो यू पीपल हैव टू टेल मी वेदर कूलर इज एन एक्सचेंज और नॉट. कूलर का मीनिंग क्या है? And you also have to tell me if it is an exchange, what type of exchange is it? Okay, so you people are agreeing कि कूला एक type of exchange है. Now a lot of you think कि ये topic बहुत easy है, यहाँ से Atmax क्या आ सकता है? Atmax they will ask you कि Malinowski का type of exchange क्या है, etc. But we have to understand what it is. Okay, so guys, कूला is a ट्रेडिशनल लैंग्वेज. ये ट्राइबल लैंग्वेज में एक्सचेंज कहा जाता है, इन देयर लैंग्वेज. कहाँ पे कूला एक्सचेंज हुआ करता था? ट्रोब्रियंड आइलैंड्स में. तो ये ट्रेडिशनल भाषा में, इट्स देयर ट्रेडिशनल ट्राइबल लैंग्वेज, जहां पे वो एक्सचेंज को गिफ्ट, द टर्म गिफ्ट, गिफ्ट एक्सचेंज को कूला कहते हैं. ओके, वेरी गुड.
सो ये सारे बेसिक्स हमें पता है. वी विल गो डीपर इन टू द डिबेट एंड अंडरस्टैंड वॉट इज द रिलेशनशिप बिटवीन एक्सचेंज, वाई इज इट अ गिफ्ट एक्सचेंज एंड वाई इज इट अ सेरेमोनियल एक्सचेंज. ये सारे की टर्म्स आज के क्लास में हम समझने वाले हैं. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज अ गिफ्ट एक्सचेंज. नंबर टू, इट इज ऑल्सो कॉल्ड कूला इन देयर लैंग्वेज. नंबर थ्री, इट इज अ सेरेमोनियल एक्सचेंज. सेरेमोनियल एक्सचेंज का मीनिंग मतलब क्या है? That it is exchanged only on the purposes of certain ceremonies. ऐसे ही कोई भी सेशन में कोई भी गिफ्ट एक्सचेंज नहीं करता अपने बीच में. इट इज जस्ट लाइक इन इंडिया, आप लोगों ने इंडिया में देखा होगा दैट फॉर अ लॉट ऑफ फेस्टिवल्स लाइक ईद, दिवाली एक्सेट्रा, वी डू एक्सचेंज गिफ्ट्स विद अदर्स एंड वो भी हमें इन रिटर्न गिफ्ट देते हैं. सो दीज आर सेरेमोनियल एक्सचेंज. कोई पर्टिकुलर ओकेजन होगी, कोई पर्टिकुलर सेरेमनी होगी तो ही जाके ये एक्सचेंज होती है. अब कहाँ होती है, थियोरिटिकल आर्ग्यूमेंट्स क्या है, ऑल दोज थिंग्स वी आर ट्राइंग टू सी इन टुडेज क्लास. सो वी ऑल नो दैट कूला रिंग पे स्टडी की थी ब्रोनिस्लो मालिनोव्स्की, हु लिव्ड फ्रॉम 1984 to 1942. एंड दोज ऑफ यू हु डू नॉट नो इट, प्लीज आप लोग नोट डाउन कर लीजिए कि ब्रोनिस्लो मालिनोव्स्की एंड रैडक्लिफ ब्राउन, बोथ दीज पीपल वेर द फाउंडिंग फादर्स ऑफ ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजी. जो ब्रिटिश स्कूल ऑफ सोशल एंथ्रोपोलॉजी है, ये दोनों उसके फाउंडर्स हैं. सो प्लीज नोट इट डाउन, बिकॉज ये एग्जाम काफी टाइम नेट में रिपीट हो चुकी है. सो यू पीपल ऑल्सो हैव टू रिमेंबर दैट. नाउ वी ऑल नो दैट मालिनोव्स्की ने फील्ड वर्क की थी, बट कहाँ पे फील्ड वर्क की थी? ही हैड डन हिज फील्ड वर्क इन ट्रोब्रिएंट आइलैंड्स व्हिच इज लोकेटेड इन मेलिनेशिया या फिर न्यू गिनी. पापुआ न्यू गिनी बोल के एक आइलैंड है, इट्स अ स्मॉल आइलैंड जहाँ पे एक सब पार्ट है जिसका नाम है ट्रोब्रिएंट आइलैंड्स. एंड ही डिड ऑल हिज फील्ड वर्क इन दैट प्लेस ओनली. एंड दिस फील्ड वर्क बिकेम सो फेमस दैट राइट नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट एंथ्रोपोलॉजी या फिर एथनोग्राफी, दिस इज कंसिडर्ड टू बी अ बाइबल फॉर दैट. खुशबू, ही बिलोंग्स फ्रॉम पोलैंड, ही वॉज अ पोलिश एंथ्रोपोलॉजिस्ट. ओके, ऑल राइट. The results of this research was published in his famous book, The Argonauts of Western Pacific. काफी time in MCQ sessions, my students tend to get confused कि Argonauts में ये Argonauts कौन है? ये तो field work उन्होंने किया था Trobriand Islanders पे, then where come this term Argonauts come from? So please don't bring that confusion. Remember कि जो भी उनका field work था Trobriand Islands पे, उसका book जो उन्होंने लिखी थी, जिस किताब में उन्होंने ये सारे concepts को लिखी थी, was Argonauts of the Western Pacific 1922. इसी book में he talks about this particular kind of exchange system, that is Kula. Okay, I'm repeating, Kula is a term that is taken from their traditional language. उनकी जो tribal language है वहां से ये term आ रही है. Okay, so it is basically an inter-tribal exchange system. And इस exchange system को पढ़ने के बाद Malinowski became really really famous because it is path breaking in this context of gift exchange. Okay, his ethnography of Trobriand Islanders के ऊपर उन्होंने और भी किताब लिखी है in future, that are the sexual life of savages in northwestern Melanesia, और एक किताब है that is Coral Gardens and their magic. तो ये तीनों किताबें मिलके उनकी जो Trobriand Islanders पे field work थी वो इन्हीं तीन किताबों में समराइज की जाती है. बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन इज द आर्गोनॉट्स 1922. ओके, नाउ लेट्स कम टू सोशल एक्सचेंज. बिफोर आई गो इनटू द डिटेल्स ऑफ कूला, बिकॉज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू व्हाट इज कूला, ब्रीफ हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है, आपको मुझे ये बताना है कि सोशल एक्सचेंज क्या है. व्हाट डू यू पीपल अंडरस्टैंड बाय द टर्म एक्सचेंज, रादर व्हाट इज अ सोशल एक्सचेंज. सोशल एक्सचेंज में क्या होता है? एक्सचेंज मीन्स गिव एंड टेक. In simple terms, the meaning exchange means give and take. मैं आपको कुछ दूंगी तो आप भी मुझे कुछ दोगे, right? But what is social exchange and why is it so relevant for us? Right now, if you people see कि I am talking to you, आप मुझे comments लिख रहे हैं, यहाँ पे एक तरीके का social exchange चल रहा है. I am exchanging my knowledge with your feedback. मैं आपको मेरी knowledge दे रही हूँ and you people are giving me your feedback. So here also we are going through a very simple social exchange system. ऐसा आप लोग बिल्कुल ना सोचे कि social exchange only talks about barter system या market में जो आप exchange करते हो. No. Social exchange simply means social interaction. किसी भी type इसके अंदर आ सकती है. Okay? Now from the perspective of social exchange theory, society can be characterized as an exchange system.
हम सोसाइटी में रहते हैं, एवरी टाइम वी आर एक्सचेंजिंग समथिंग और दी अदर. काफ़ी टाइम्स हम बस बातें एक्सचेंज करते हैं, काफ़ी टाइम हम एक्शंस एक्सचेंज करते हैं, एंड फाइनली टू बी मोर स्पेसिफिक वी ऑल्सो एक्सचेंज गिफ्ट्स विद ईच अदर. ओके, सो हियर वी टॉक अबाउट रिसोर्सेज, मनी, गुड्स, अफेक्शन, कुछ भी एक्सचेंज हो सकता है सोसाइटी में. नाउ When Malinowski was looking at all these issues, he particularly saw कि ये जो ट्रॉब्रिन आइलैंड है, इसमें रिचुअली मतलब क्या कि रूटीन वाइज साल में हर साल एक तरीके का गिफ्ट एक्सचेंज होता है. ओके, देयर इज अ पर्टिकुलर काइंड ऑफ गिफ्ट एक्सचेंज दैट टेक्स प्लेस. प्लीज रिमेंबर, रेसिप्रोसिटी मीन्स गिव एंड टेक. बस एक साइडेड में गिफ्ट करोगे और कुछ भी टेकिंग नहीं है तो वो एक्सचेंज नहीं कहलाएगा. ओके, रेसिप्रोसिटी मीन्स गिव एंड टेक. प्लीज रिमेंबर, इस पे बहुत आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं. इन एनी काइंड ऑफ एक्सचेंज यू नीड रेसिप्रोसिटी, दैट आई विल गिव यू समथिंग, यू गिव मी समथिंग एल्स. सो बेसिकली मैलिनोस्की सॉ दैट विद इन ट्रोब्रियन आइलैंड दिस पीपल वेर रिचुअली एक्सचेंजिंग सर्टेन थिंग्स. हर साल लोग एक्सचेंज कर ही रहे थे कुछ ना कुछ. ओके, और उसी का प्रोटोटिपिकल जो एग्जाम्पल उन्होंने लिया था वॉज दैट ऑफ कूलर रिंग. नाउ आप लोगों को लग सकता है देन वाई इज दिस नोन एज रिंग, इसमें कूलर रिंग शब्द क्यों आता है? बिकॉज ऑफ द मूवमेंट, ये जो गिफ्ट ये लोग एक्सचेंज कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, वो सर्क्यूलर मोशन में मूव करती है. इट इज नॉट दैट कि मैं आपको कुछ दूंगी आप मुझे कुछ देंगे. ये गिफ्ट सर्कुलर तरीके में एक्सचेंज होती है जो मैं आप लोगों को बताऊंगी. सो इनकेस एग्जाम में आ गया दैट सर्क्यूलर पैटर्न ऑफ एक्सचेंज क्या है, प्लीज डू नॉट गेट कन्फ्यूज. सर्क्यूलर पैटर्न ऑफ एक्सचेंज, कूलर रिंग, ये सारे सेम है. Now before I go ahead with this, I want to show you two things जो कूला रिंग में एक्सचेंज हुआ करती थी. These are the two things in front of you. Number one is an arm band. Arm band आपको पता है क्या होता है, जो हाथों में पहना जाता है, in arms. Okay? And the दूसरा is a kind of necklace. जो दूसरी चीज है वो necklace थी जो एक्सचेंज होती थी लोगों के बीच. Now there are many key takeaways from Kula Ring which a lot of us do not know. हमें लगता है कि it's a very basic theory, सबको आता है, but there is a lot of important things within this and we will look at that. We will also try to see how Marcel Mauss का जो gift का concept है उसके साथ भी क्या relation है वो भी हम देखेंगे. Okay? So basically यहाँ पे ये दो चीज exchange हुआ करती थी. तो एक चीज clockwise, you people know clockwise कौन सा चीज घूमता है. What is clockwise? Clock is direction में घूमता है, right? Clock moves in this direction. So, एक कमोडिटी, एक गिफ्ट इनमें क्लॉकवाइज रिलेशनशिप में घूम रहा था, दूसरा एंटी क्लॉकवाइज मतलब ऑपोजिट डिरेक्शन में. क्लॉक जिस डिरेक्शन में घूमती है उसके ऑपोजिट डिरेक्शन में भी घूम रहा था. सो इट वॉज बेसिकली फॉर्मिंग अ सर्कल, एक तरीके का सर्कल फॉर्म कर रहा है, इसीलिए इसको रिंग कहा जाता है, कूलर रिंग. ओके, वी विल सी इट इन मोर डिटेल. आई जस्ट वॉन्टेड टू टेल यू वट आर द थिंग्स जो वो लोग अपने बीच में एक्सचेंज किया करते थे. ओके, नो अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो आप लोगों को याद रखना है, बिकॉज आई हैव सीन एमसीक्यू के टाइम यू पीपल आर क्लियरली कंफ्यूज विद दैट. यहाँ पे पैटर्न्स ऑफ सोशल एक्सचेंज इज टू एनहेंस सोशल सॉलिडारिटी एंड रिड्यूस इंटर ग्रुप कॉन्फ्लिक्ट. अगर आपसे कोई पूछे कि ये कूला रिंग का What was the importance of कूला रिंग, लोग क्यों ये सारे गिफ्ट अपने आप अपने एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे थे, इज बिकॉज वो सोशल सॉलिडारिटी बढ़ाना चाहते थे. ऑल्सो अगर ग्रुप्स के बीच किसी भी तरीके का कॉन्फ्लिक्ट है, दे वॉन्टेड टू रिड्यूस दैट. ऑल्सो डोंट फर्गेट दैट मैलिनोस्की वॉज अ फंक्शनलिस्ट, सो हिज अप्रोच इज ऑल्सो लुकिंग एट सोसाइटी फ्रॉम अ फंक्शनलिस्ट परस्पेक्टिव, फ्रॉम अ पॉजिटिव लेंस. नाउ वॉट आर द फीचर्स ऑफ कूला, बहुत जल्दी हम देख लेते हैं. ट्वाइस अ ईयर, हर साल में दो बार ट्रोब्रिएंट आइलैंडर्स एक कैनोस लॉन्च करते थे. कैनो मतलब एक छोटा बोट की तरह होता है, इट्स अ स्मॉल बोट, टू विजिट अदर आइलैंड्स, जो उनके आसपास के आइलैंड हैं उनको विजिट करते थे, कैरिंग गिफ्ट्स विद देम, जो कि एक तरीके का बार्टर सिस्टम भी है कि मैं आपको कोई एक गिफ्ट दूंगी एंड यू विल ऑल्सो गिव मी अ गिफ्ट इन रिटर्न. बट द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट यू पीपल हैव टू रिमेंबर इज That it is a kind of ceremonial exchange. ये कोई normal market exchange नहीं है. अगर आया exam में option में कि कूला किस तरीके का exchange है, you people have to remember it specifically कि ये ceremonial exchange है.
सेरेमनी मीन्स उसका कोई ओकेजन होता है. ऐसा नहीं है कि लोगों को आज लगा गिफ्ट एक्सचेंज करना है तो निकल पड़े. इट इज नॉट समथिंग लाइक दैट. ओके, व्हेन दे अराइव द ट्रैवलर्स गिफ्ट गिफ्ट्स बार्टर एंड आर फीस्टेड बाय देयर होस्ट्स. जब मैं मान लीजिए किसी के पास गिफ्ट लेके जाऊंगी तो मुझे भी बार्टर में और एक गिफ्ट मिलेगा इन रिटर्न और मुझे खिलाया पिलाया जाएगा. देयर विल बी अ लॉट ऑफ फीस्ट्स सेलिब्रेटेड विद माय होस्ट. Now, a very, very important thing that you people have to remember is that कि these are not simple trading expeditions. ऐसा नहीं है कि लोग चीजें बेचने जा रहे हैं, लोग चीजें खरीदने जा रहे हैं. It is not market exchange, it is not trading exchange. Okay? You people always have special ULA partners. That means कि आपको पता है किसके साथ जाके exchange करना है. उन्हें भी पता है that they have to give it to you. So, ऐसा नहीं है कि आप किसी को भी जाके इन तरीके के गिफ्ट्स को देंगे. सो इन दो गिफ्ट्स के नाम क्या है विच वी ऑलरेडी सॉ. वन इज आर्म बैंड या फिर आर्म लेट, जिसे कहा जाता है मोवाली. सो प्लीज रिमेंबर द ओरिजिनल नेम्स एज वेल. मोवाली जो काउंटर क्लॉकवाइज घूमती थी. काउंटर मीन्स ऑपोजिट डायरेक्शन. ओके, इस डायरेक्शन में घूमती थी. वेयर एज नेकलेस, जिसे कहा जाता है सोलावा, यूज टू मूव इन अ क्लॉक वाइज डायरेक्शन. ये डायरेक्ट क्लॉक वाइज डायरेक्शन में घूमती है. ओके, कूला शेल्स आर कैरिड फ्रॉम वन सर्कल टू अनादर फॉर्मिंग अ रिंग. जितने भी आइलैंड्स हैं उनको एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड तक ट्रांसफर किया जाता था. दैट्स व्हाई इट यूज टू फॉर्म लाइक अ रिंग. एक तरीके का सर्कल बन जाता था ये. ओके, द आर्मलेट्स इन वन डायरेक्शन एंड नेकलेसेस इन अदर इन अ कॉन्स्टेंट साइकिल एक्सचेंज नोन एज द कूला. Now, let me take you to more details of this and understand the basics. A very, very important thing, जो कुछ दिन पहले in these kind of MCQs, I think मेरे students ने ये पूछा था कि whether जो कोला के items है, are they very expensive? आप लोग मुझे बताइए, क्या ये चीजें expensive होती थी या फिर what was the purpose? ये कूला एक्सचेंज का पर्पस क्या है? आपके दिमाग में ये आ सकता है कि लोग क्यों ये गिफ्ट शेयर कर रहे हैं एक दूसरे के साथ. व्हाई आर दे गिफ्टिंग ईच अदर ऑल दिस? उसका पर्पस क्या है? व्हाट इज द सोल पर्पस ऑफ दिस? आर दे एक्सपेंसिव? वेरी गुड, दे आर नॉट एक्सपेंसिव. यस, वेरी गुड. एंड व्हाट इज द पर्पस? तो फिर अगर एक्सपेंसिव नहीं है तो पर्पस क्या है? सॉलिडैरिटी, समथिंग मोर देन दैट. सॉलिडैरिटी से ज्यादा अभी आपके सामने स्लाइड में ही लिखा है. आई हैव मेंशनड इट इन द स्लाइड. Yes, it is not expensive. So please remember this thing very, very carefully. Do not be confused. अगर आया कि कूला के जो भी products हैं, which we saw here, that is armband and necklace, are they expensive? They are not expensive in itself. They are not expensive. ये बहुत कोई expensive चीज नहीं है. तो फिर social purpose क्या है इसका? वेरी गुड, आई वॉज लुकिंग फॉर द वर्ड प्रेस्टीज. यहाँ पे इमोशन, ये सारी चीजें नहीं आती है. इट इज हाईली वैल्यूड बट इट हैज नो मॉनिटरी एक्सपेंस. फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपको एक 2000 की नोट दिखाऊं, 2000 की नोट की जो वैल्यू है वो बहुत ज्यादा है, लेकिन क्या उस कागज का कोई कीमत है? बहुत ही कम कीमत होगा उसका. टेक अ नोट ऑफ 2000 रुपीज, उसकी जो सिम्बॉलिक वैल्यू है वो बहुत ज्यादा है, बट द नोट डज नॉट हैव वैल्यू इन इट सेल्फ. इन द सेम वे, जो कूला की चीजें एक्सचेंज हुआ करती थी, दे हैव नो मॉनिटरी वैल्यू. उनकी मॉनिटरी वैल्यू कुछ भी नहीं है. कैन नॉट बी कन्वर्टेड इन टू कंज्यूमर गुड्स. उसको अगर आप मार्केट में बेचोगे आपको कोई ज्यादा पैसे नहीं मिलेंगे उसके. इट इज मेनली फॉर डिस्प्ले एंड प्रेस्टीज. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. प्लीज लर्न इट बाई हार्ट. इसी ऑप्शन में अगर मैं आपको इमोशन डाल दूँ तो आप लोग गलत कर जाएंगे, बिकॉज आई कुड सी मैनी पीपल आर आंसरिंग एज इमोशन. यहाँ पे इमोशन नहीं है. इट इज जस्ट फॉर डिस्प्लेइंग कि हमारा सोशल स्टेटस क्या है. इट इज माई प्रेस्टीज कि हम पार्टनर्स हैं इन दिस कूला एक्सचेंज, एंड पीपल हु यूज टू बी दिस पार्ट ऑफ कूला एक्सचेंज आर द हायर क्लास और द मोस्ट वैल्यूड और द हायर स्टेटस पीपल विद इन द सोसाइटी. ओके, द शेल्स आर हाईली एस्टीम्ड. दैट मीन्स कि ये बहुत वैल्यूएबल है बट नॉट एक्सपेंसिव. देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन वैल्यूएबल एंड एक्सपेंसिव. सो प्लीज आई होप यू पीपल अंडरस्टूड. ऑलवेज टेक द एग्जाम्पल ऑफ 2000 रुपी नोट. एग्जाम्पल 2000 रुपीज नोट. Okay? Yes. That is by men who seek from their lifetime partners in exchange. Hence the local saying is that once in a kula, always in kula.
इसका मतलब कि ये फिक्स्ड है, जिन लोगों के बीच ये एक्सचेंज चलेगी ये फिक्स्ड है। अगर आप एक बार इस एक्सचेंज में आ गए तो आप हमेशा रहेंगे, यू विल ऑलवेज बी इन दिस एक्सचेंज ऑफ पोला। ओके, नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस फ्रॉम अनदर थिंकर्स पर्सपेक्टिव, दैट इज मार्सल मॉस। ओके, व्हाट इज मार्सल मॉस? मार्सल मॉस का नाम सुनते ही आप लोगों के दिमाग में उनकी एक मास्टर वर्क किताब के नाम आती है, दैट इज द गिफ्ट। मार्सल मॉस ने द गिफ्ट पे काम किया था एंड इट शोज अ लॉट ऑफ थिंग्स व्हिच मालिनोव्स्की हैड शोन इन हिज पोलर रिंग। सो वी विल सी व्हाट आर द सिमिलैरिटीज, या फिर ऐसे इंपॉर्टेंट चीजें क्या है जो हमें याद रखने हैं। ओके, सो कोला वैल्यूएबल्स नेवर रिमेन फॉर लॉन्ग इन द हैंड्स ऑफ द रेसिपिएंट्स। ऐसा नहीं है कि मैंने आपको जो चीज दिया यू विल कीप इट विथ यू फॉर एवर, नो, रादर दे मस्ट बी पास्ड ऑन टू अदर पार्टनर्स। आपको जो भी मैं गिफ्ट दूंगी वो आपके पास नहीं रहेगा, आप उसे इमीडिएटली दूसरे पार्टनर्स के साथ एक्सचेंज कर देंगे। ओके, विद इन सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम, यू कैन नॉट बी किलिंग टाइम। थोड़े टाइम अपने पास रख के यू हैव टू एक्सचेंज इट विद अदर्स एज वेल। देयरफॉर कॉन्स्टेंटली एक सर्कल बनाए रहेगा, अगर आप नहीं करोगे एक्सचेंज तो फिर सर्कल टूट जाएगी। ओके, हाउएवर इवन टेम्पररी पोजेशन ब्रिंग्स प्रेस्टीज एंड स्टेटस। Important chiefs can have hundreds of partners, while less significant participants may have only a fewer than a dozen. तो जो भी higher status के लोग हैं, जितने भी society के higher status के लोग हैं, उनके जो partners हैं वो भी बहुत ज्यादा है। For example, जो village के chief होंगे उनके partners भी बहुत ज्यादा होंगे। पर अगर आप छोटे class के हैं, आपके ज्यादा कोई contacts नहीं है, तो आपके partners सिर्फ 10 से 12 ही हो सकते हैं। Okay? So it is always in a circular motion. Now let's please go back and understand what were the key takeaways that we learned. Number one, it is a ceremonial exchange. Ye ek ceremonial exchange hai. It is not market exchange. Right? It is not expensive. ये expensive भी नहीं है. Okay? Right. Now, let's move ahead and look at this. Just give me one minute. So there are some more details that you people have to know, and we will see what they are. I hope it is visible to you all. The Kula ring is a classic example. The Kula ring is a classic example of Marcel Mauss's distinction between gift and commodity exchange. ये चीज काफी लोगों को नहीं पता होता है, हम देखते हैं ये क्या है, आई थिंक इट्स नॉट विजिबल टू ऑल ऑफ यू। यहाँ पे डिस्टिंक्शन बिटवीन गिफ्ट लिखी है एंड कमोडिटी एक्सचेंज, कि मार्केट और गिफ्ट एक्सचेंज के बीच डिफरेंस क्या है। लेट अस सी व्हाट दे आर। मेलानेशियंस केयरफुली डिस्टिंग्विश बिटवीन गिफ्ट एक्सचेंज एंड मार्केट एक्सचेंज। मार्केट में क्या होता है कि आप जाके कुछ चीज बेचते हैं और आपको रिटर्न में कुछ चीज मिलती है। इन नॉर्मल बार्टर सिस्टम, आपने एक किलो दाल खरीदी तो आपको एक किलो चावल बेचनी होगी। सो मार्सल मॉस क्लैरिफाइज दिस कंफ्यूजन, ही सेज गिफ्टिंग इज नॉट सेम एज मार्केट एक्सचेंज। सो गिफ्ट को कहते हैं कुला, मार्केट एक्सचेंज को कहते हैं गिमवाली, ये उसी के भाषा में होती है। ओके, बोथ रिफ्लेक्ट अंडरलाइंग वैल्यू सिस्टम्स एंड कल्चरल कस्टम्स। दोनों में काफी तरीके के कल्चरल सिस्टम वैल्यू सिस्टम्स होती है। द कोला मॉस रोड इज नॉट सपोज टू बी कंडक्टेड लाइक गिमवाली। ये जो कोला एक्सचेंज है इट इज नॉट लाइक गिमवाली, ये डेफिनेटली मार्केट एक्सचेंज नहीं है। क्यों, हम देख लेते हैं। द फॉर्मर दैट इज कोला is an exchange ceremony, the display of greatness where the concepts of honor and nobility are central. Yahan pe aapki honor, aapki izzat, aapki prestige, these are the important factors that are there within Kula. Par Gimwali mein kya hota hai? Gimwali mein involves hard bargaining and purely serves economic purposes, jo market mein hoti hai. You people have seen market mein hum kya karte hain, we bargain with people कि नहीं आप पैसे कम करो ये करो, तो गिमवाली ओनली हैज इकोनॉमिक पर्पसेस। बट कोला का इंपॉर्टेंस क्या है? द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ कोला एक्सचेंज इज दैट ऑफ ऑनर, नोबिलिटी एटसेट्रा। ओके, कोला वैल्यूएबल्स आर इनएलियनेबल इन द सेंस दैट दे और एन इक्विवेलेंट ऑब्जेक्ट हैव टू बी रिटर्न्ड टू द ओरिजिनल ओनर। तो ये सर्कल में एक्सचेंज करते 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 फिर से ओरिजिनल इंसान के पास लौट के जाएगा, ऐसा नहीं है कि आप रख दोगे उसे। ओके,
Therefore, we cannot sell it as commodities. Very important thing that you people have to remember. Malinowski, however, highlighted the unusual characteristics of these gifts. उन्होंने कहा कि ये गिफ्ट कोई सिंपल गिफ्ट नहीं है जो कोला में एक्सचेंज होता है. इसमें कुछ एक्स्ट्रॉर्डिनरी चीजें भी हैं. देखते हैं वो एक्स्ट्रॉर्डिनरी चीजें क्या हैं जो मैलिनोस्की फोकस कर रहे हैं. He says he gives equal emphasis on the exchange of goods between individuals and their non-altruistic motives for giving the gift. That means कि जब भी आप गिफ्ट देते हैं, you always expect something in return. This I have taught to my students on Plus today only. कि gift is never free. ये चीज आप लोगों को याद रखना है कि gift कभी भी free नहीं होता है. अगर आप किसी को gift देते हैं, you always expect to get back a gift from that person, right? In other words, reciprocity is an implicit part of gifting. अगर आपके शादी में आपको किसी ने gift दी है, you also have to give that person again in life. So the concept of free gift does not exist. ऐसा कुछ है ही नहीं as a concept like free gift. Free gift कभी होती ही नहीं है. Okay? Moss, in contrast, emphasized that gifts were not between individuals but between representatives of collectivities. These gifts were, he argued, total prestation and not a gift in our sense of the word. So basically, Moss का जो approach है, he's more like Durkheim. Okay? Moss की जो approach है, वो ज़्यादा Durkheim की तरह है. वो कहते हैं कि gift यहाँ पे दो लोगों के बीच exchange नहीं है. But it is like a total prestation या फिर total social fact जो term Moss use करते हैं. वो कहते हैं कि यहाँ पे दो लोगों के बीच gift exchange नहीं हो रही है. But the whole idea of gift is to maintain the society. पूरे society को solidarity में रखता है. Okay? It is not something which is to be exchanged between two people. जैसे Malinowski की बात कर रहे थे. Okay? So Malinowski and Moss differs in this point. आ सकती है exam में कि दोनों के बीच डिफरेंस क्या है. एंड दिस इज द पॉइंट वेयर यू पीपल हैव टू नो इट. ओके, यस. सो इज देयर एनी डाउट दैट यू पीपल हैव टोटल प्रीस्टेशन, टोटल सोशल फैक्ट, दीज आर कॉन्सेप्ट्स बाय मार्सल मॉस, व्हेयरएस मैलिनोस्की इज ओनली फोकसिंग अपॉन गिफ्ट, गिफ्ट बिटवीन टू ग्रुप्स ऑफ पीपल या फिर टू इंडिविजुअल्स. इज इट ओके? आर यू पीपल क्लियर विद दैट? बस आपको इनके नाम याद रखने हैं. गिमवाली मीन्स मार्केट एक्सचेंज, कूला मीन्स गिफ्ट एक्सचेंज, एंड मुवाली मतलब जो आर्मलेट या फिर आर्म बैंड जो हाथों में पहनी जाती है, एंड नेकलेस मीन्स सोलावा. ये उनके भाषा में आपको याद रखना है. ओके, ऑल राइट, वेरी गुड. आई थिंक दिस वॉज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्लास. मैं आपको पीडीएफ मेरे टेलीग्राम पे दे दूंगी. सो यू हैव टू फॉलो मी ऑन टेलीग्राम. दिस इज माई टेलीग्राम आईडी. इसमें फॉलो नहीं करेंगे तो आपको ये पीडीएफ में नहीं मिल सकेगी. आज रात को आई विल गिव यू द पीडीएफ, एंड जस्ट गो थ्रू ऑल द लाइन्स वेरी वेरी केयरफुली so that you people don't have any mistakes or any misconceptions on them. Also guys, I'll meet you tonight again at 9 PM on Unacademy in a free special class on Indian politics, jo hamare net ke syllabus ke liye, state politics development ke liye bahut helpful hone wala hai. So aap log aa jana raat ke 9 baje ke class mein. Okay, and thank you so much. Pura syllabus maine Unacademy Plus mein padhaya hai. So in case you people want to get access, please use this code AntaraLife, which will give you 10% discount to Unacademy Plus subscription. So please join as soon as possible so that aap logo ko zyada se zyada video backlog mein na rakhna ho. Okay? All right. Yes, Meenakshi, it is compulsory. Jo classes ye exchange karte hain, they are compulsorily have to participate. Maine kya likha tha yahan pe? Once in Kula, always a Kula. कि अगर आपने एक बार कूला एक्सचेंज कर ली तो आपको होल लाइफ कूला एक्सचेंज में पार्टिसिपेट करनी होगी. ओके, ऑल राइट, थैंक यू सो मच गाइज. आई सी यू ऑल एट 9 o'clock. प्लीज आप लोग क्लास में टाइमली आ जाना. वी विल डिस्कस अबाउट इंडियन पॉलिटिक्स एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स अबाउट स्टेट पॉलिटी एंड डेवलपमेंट एटसेट्रा. ओके, बाय बाय एवरीवन. आई गिव यू द पीडीएफ टुनाइट ऑन माय टेलीग्राम.